आनंद। चलता था धीरे धीरे वह एक यात्रियों का दल, सरिता के रम्य पुलिन में गिरिपथ से ले निज संबल। था सोमलता से आवृत वृषधवल धर्म का प्रतिनिधि, घंटा बजता तालों में उसकी थी मंथर गतिविधि। वृषरज्जु वाम कर में था दक्षिण त्रिशूल से शोभित, मानव था साथ उसी के मुख पर था तेज अपरिमित। के हरि किशोर से अभिनव अवयव प्रस्फुटित हुए थे, यौवन गंभीर हुआ था जिसमें कुछ भाव नए थे। चल रही इड़ा भी वृष के दूसरे पार्श्व में नीरव, गैरिक वसना संध्यासी जिसके चुप थे सब कलरव। उल्लास रहा युवकों का शिशुगण का था मृदु कल कल, महिला मंगल गानों से मुखरित था वह यात्री दल। चमरों पर बोझ लदे थे वे चलते थे मिल अविरल, कुछ शिशु भी बैठ उन्हीं पर अपने ही बने कुतूहल। माताएं पकड़े उनको बातें थी करती जाती, हम कहाँ चल रहे यह सब उनको विधिवत समझाती। कह रहा एक था तू तो कब से ही सुना रही है अब तक, अब आ पहुँची लो देखो आगे वह भूमि यही है। पर बढ़ती ही चलती है रुकने का नाम नहीं है, वह तीर्थ कहाँ है कह तो जिसके हित दौड़ रही है। वह अगला समतल जिस पर है देवदारू का कानन, धन अपनी प्याली भरते ले जिसके दल से हिमकन। हाँ इसी ढालवें को जब बस सहज उतर जावें हम, फिर सम्मुख तीर्थ मिलेगा वह अति उज्ज्वल पावनतम। वह इड़ा समीप पहुँचकर बोला उसको रुकने को, बालक था मचल गया था कुछ और कथा सुनने को। वह अपलक लोचन अपने पादाग्र विलोकन करती, पथ प्रदर्शिका सी चलती धीरे धीरे डग भरती। बोली हम जहाँ चले हैं वह है जगती का पावन, साधना प्रदेश किसी का शीतल अति शांत तपोवन। कैसा क्यों शांत तपोवन विस्तृत क्यों नहीं बताती, बालक ने कहा इड़ा से वह बोली कुछ सकुचाती। सुनती हूँ एक तपस्वी था वहाँ एक दिन आया, वह जगती की ज्वाला से अति विकल रहा झुलसाया। उसकी वह जलन भयानक फैली गिरि अंचल में, फिर दावाग्नि प्रखर लपटों ने कर दिया सघन बन अस्थिर। थी अर्धांगिनी उसी की जो उसे खोजती आई, यह दशा देख करुणा की वर्षा दृग में भर लाई। वरदान बने फिर उसके आंसू करते जगमंगल, सब ताप शांत होकर वन हो गया हरित सुख शीतल। गिरि निर्झर चले उछलते छाई फिर से हरियाली, सूखे तरु कुछ मुस्क्याते फूटी पल्लव में लाली। वे युगल वहीं अब बैठे संस्कृति की सेवा करते, संतोष और सुख देकर सबकी दुख ज्वाला हरते। है वहाँ महाहृद निर्मल जो मन की प्यास बुझाता, मानस उसको कहते हैं सुख पाता जो है जाता। तो यह वृक्ष क्यों तू यों ही वैसे ही चला रही है, क्यों बैठ न जाती इस पर अपने को थका रही है। सारस्वत नगर निवासी हम आए यात्रा करने, यह व्यर्थ रिक्त जीवन घट पीयूष सलिल से भरने। इस वृषभ धर्म प्रतिनिधि को उत्सर्ग करेंगे जाकर, चिरमुक्त रहे यह निर्भय स्वच्छंद सदा सुख पाकर। सब संभल गए थे आगे थी कुछ नीची उतराई, जिस समतल घाटी में वह थी हरियाली से छाई।
श्रमताप और पथ पीड़ा क्षण भर में थे अंतर्हित। सामने विराट धवल नग अपनी महिमा से विलसित। उसकी तलहटी मनोहर श्यामल तृणविरुद्ध वाली। नवकुंज गुहा गृह सुंदर हृद से भर रही निराली। वह मंजरियों का कानन कुछ अरुण पीत हरियाली। प्रतिपर्व सुमन संकुल थे छिप गई उन्हीं में डाली। यात्री दल ने रुक देखा मानस का दृश्य निराला। खगमृग को अति सुखदायक छोटा सा जगत उजाला। मरकत की वेदी पर ज्यों रखा हीरे का पानी। छोटा सा मुकुर प्रकृति का या सोई राका रानी। दिनकर गिर के पीछे अब हिमकर था चढ़ा गगन में। कैलाश प्रदोष प्रभा में स्थिर बैठा किसी लगन में। संध्या समीप आई थी उस सर के वलकल वसना। तारों से अलग गुथी थी पहने कदम्ब की रचना। खगकुल किलकार रहे थे कलहंस कर रहे कलरव। किन्नरियां बनी प्रतिध्वनि लेती थीं ताने अभिनव। मनु बैठे ध्यान निरत थे उस निर्मल मानस तट में। सुमनों की अंजलि भरकर श्रद्धा थी खड़ी निकट में। श्रद्धा ने सुमन बिखेरा शत शत मधुपों का गुंजन। भर उठा मनोहर नभ में मनु तन्मय बैठे उन्मन। पहचान लिया था सबने फिर कैसे अब वे रुकते। वह देव द्वंद्व द्युतिमय था फिर क्यों न प्रणति में झुकते। तब वृषभ सोमवाही भी अपनी घंटा ध्वनि करता। बढ़ चला इड़ा के पीछे मानव भी था डग भरता। हाँ इड़ा आज भूली थी पर क्षमा न चाह रही थी। वह दृश्य देखने को निज दृग युगल सराह रही थी। चिरमिलित प्रकृति से पुलकित वह चेतन पुरुष पुरातन। निज शक्ति तरंगायित था आनंद अम्बु निधि शोभन। भर रहा अंक श्रद्धा का मानव उसको अपना कर। था इड़ा शीश चरणों पर वह पुलक भरी गदगद स्वर। बोली मैं धन्य हुई हूँ जो यहाँ भूल कर आई। हे देवी तुम्हारी ममता बस मुझे खींचती लाई। भगवती समझी मैं सचमुच कुछ भी न समझती मुझको। सबको ही भुला रही थी अभ्यास यही था मुझको। हम एक कुटुंब बनाकर यात्रा करने हैं आए। सुनकर यह दिव्य तपोवन जिसमें सब अघ छुट जाएं। मनु ने कुछ कुछ मुस्क्या कर कैलाश और दिखलाया। बोले देखो कि यहाँ पर कोई भी नहीं पराया। हम अन्य न और कुटुंबी हम केवल एक हम ही हैं। तुम सब मेरे अवयव हो जिसमें कुछ नहीं कमी है। शापित न यहाँ है कोई तापित पापी न यहाँ है। जीवन वसुधा समतल है समरस है जो कि जहाँ है। चेतन समुद्र में जीवन लहरों सा बिखर पड़ा है। कुछ छाप व्यक्तिगत अपना निर्मित आकार खड़ा है। इस ज्योत्सना के जलनिधि में बुद्ध बुद्ध सा रूप बनाए। नक्षत्र दिखाई देते अपनी आभा चमकाए। वैसे अभेद सागर में प्राणों का सृष्टि क्रम है। सब में घुल मिल कर रसमय रहता यह भाव चरम है। अपने दुख सुख से पुलकित यह मूर्त विश्व सचराचर। चितिका विराट वपु मंगल यह सत्य सतत चिर सुंदर। सबकी सेवा न पराई वह अपनी सुख संस्कृति है। अपना ही अणु अणु कण कण द्वयता ही तो विस्मृति है। मैं की मेरी चेतनता सबको ही स्पर्श किए सी। सब भिन्न परिस्थितियों की है मादक घूंट पिए सी। जगले उषा के दृग में सोले निशि की पलकों में। हाँ स्वप्न देख ले सुंदर उलझन वाली अलकों में। चेतन का साक्षी मानव हो निर्विकार हंसता सा।
मानस के मधुर मिलन में गहरे गहरे धंसता सा, सब भेद भाव भुलवा कर दुख सुख को दृश्य बनाता। मानव कह रे यह मैं हूँ, यह विश्व नीड़ बन जाता। श्रद्धा के मधु अधरों की छोटी छोटी रेखाएं, रागारुण किरण कलासी विकसी बन स्मृति लेखाएं। वह कामायनी जगत की मंगल कामना अकेली, थी ज्योतिषमति प्रफुल्लित मानस तट की वनबेली। वह विश्व चेतना पुलकित थी पूर्ण काम की प्रतिमा, जैसे गंभीर महाहृद हो भरा विमल जल महिमा। जिस मुरली के निस्वन से यह शून्य रागमय होता, वह कामायनी विहसती अग जग था मुखरित होता। क्षण भर में सब परिवर्तित अणु अणु थे विश्व कमल के, पिंगल पराग से मचले आनंद सुधा रस छल के। अति मधुर गंध वह बहता परिमल बूंदों से सिंचित, सुख स्पर्श कमल के सर का कर आया रज से रंजित। जैसे असंख्य मुकुलों का मादन विकास कर आया, उनके अछूत अधरों का कितना चुंबन भर लाया। रुक रुक कर कुछ इठलाता, जैसे कुछ हो वह भूला। नव कनक कुसुम रज धूसर मकरंद जलद सा फूला। जैसे वन लक्ष्मी ने ही बिखराया हो केसर रज, या हेमकूट हिम जल में झलकाता परछाई निज। संस्कृति के मधुर मिलन के उच्छ्वास बनाकर निज दल, चल पड़े गगन आंगन में कुछ गाते अभिनव मंगल। वल्लरियां नृत्य निरत थीं बिखरी सुगंध की लहरें, फिर वेणु रंध्र से उठकर मूर्छना कहाँ अब ठहरे। गूंजते मधुर नूपुर से मदमाते होकर मधुकर, वाणी की वीणा ध्वनि सी भर उठी शून्य में छिलकर। उन्मद माधव मलयानिल दौड़े सब गिरते पड़ते, परिमल से चली नहाकर काकली सुमन थे झड़ते। सिकुड़न कौशेय वसन की थी विश्व सुंदरी तन पर, या मादन मृदुतम कंपन छाई संपूर्ण सृजन पर। सुख सहचर दुख विदूषक परिहास पूर्ण कर अभिनय, सबकी विस्मृति के पट में छिप बैठा था अब निर्भय। थे डाल डाल में मधुमय मृदु मुकुल बने झालर से, रसभार प्रफुल्ल सुमन सब धीरे धीरे से बरसे। हिमखंड रश्मि मंडित हो मणिदीप प्रकाश दिखाता, जिनसे समीर टकरा कर अति मधुर मृदंग बजाता। संगीत मनोहर उठता मुरली बजती जीवन की, संकेत कामना बनकर बतलाती दिशा मिलन की। रश्मियाँ बनी अप्सरियाँ अंतरिक्ष में नचती थीं, परिमल का कन कन लेकर निज रंग मंच रचती थीं। मांसल सी आज हुई थी हिमवती प्रकृति पाषाणी, उस लास रास में विह्वल थी हंसती सी कल्याणी। वह चंद्र किरीट रजत नग स्पंदित सा पुरुष पुरातन, देखता मानसी गौरी लहरों का कोमल नर्तन। प्रतिफलित हुई सब आँखें उस प्रेम ज्योति विमला से, सब पहचाने से लगते अपनी ही एक कला से। समरस थे जड़ या चेतन सुंदर साकार बना था, चेतनता एक विलसती आनंद अखंड घना था। जय शंकर प्रसाद।